भरत जी, आपके लिए शायरी है, तो ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से आपके लिए मैंने बनाया है। शायरी की एक भी लाइन अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। याद करेंगे तो दिन से रात हो जाएगी, याद करेंगे तो दिन से रात हो जाएगी। आईने को देखिए हमसे बात हो जाएगी। शिकवा ना करिए हमसे मिलने का, शिकवा ना करिए हमसे मिलने का। आंखें बंद कीजिए मुलाकात हो जाएगी, आंखें बंद कीजिए मुलाकात हो जाएगी।